अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो इस वीडियो में मैं आपके लिए 12K का पीसी बिल्ड लेके आया हूँ। तो बहुत ही अच्छा गेमिंग पीसी है। इसकी स्पेसिफिकेशंस की बात करते हैं तो इसमें हम प्रोसेसर इंटेल का कोर i3 सेकंड जन के इस्तेमाल करने वाले हैं और इसकी क्लॉक स्पीड 3.10 गीगाहर्ट्ज़ है। इसके साथ ही बहुत ही अच्छा सा CPU कूलर है, आप देख सकते हैं। और इसके ऊपर जो हम थर्मल पेस्ट इस्तेमाल करेंगे वो ये वाला है, काफ़ी अच्छा कूलर मास्टर का थर्मल पेस्ट है। और रैम इसमें हमने DDR3 की 4GB 1600 मेगाहर्ट्ज़ वाली इस्तेमाल की है। बाकी मदरबोर्ड की बात करें तो ये डेल का LGA वाला मदरबोर्ड है। पावर सप्लाई इसमें 250 वोल्ट की लगी हुई है, 80+ गोल्ड वाली। हार्ड डिस्क इसमें हमने 256GB की इस्तेमाल की है, WD की, और इसमें CD-ROM भी है। तो अभी PC बिल्ड शुरू करते हैं। मैं इसमें प्रोसेसर सबसे पहले लगा लेता हूँ। तो ये आ गया हमारा प्रोसेसर, इसको मैं सॉकेट में लगाता हूँ। ये LGA वाली सॉकेट है। प्रोसेसर मैंने लगा दिया, अभी मैं सॉकेट को बंद करूँगा। सॉकेट को बंद करके अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा थर्मल पेस्ट लगाएंगे। तो ये आ गया थर्मल पेस्ट। ये हमेशा थोड़ा सा लगाते होते हैं क्योंकि जब बंदा ऊपर कूलर रखता है तो काफ़ी प्रेशर पड़ता है इसके ऊपर, तो वो फैल जाती है और मदरबोर्ड को ख़राब कर सकती है, इसलिए इसके ऊपर थोड़ा सा थर्मल पेस्ट लगाते होते हैं। थर्मल पेस्ट हमने लगा दिया, अभी हम इसमें रैम इंस्टॉल करेंगे। तो ये आ गई हमारी 4GB रैम। इसको अभी हम एक स्लॉट में डाल देंगे। तो पीछे तो ये हमने रैम इंस्टॉल कर दी। अभी हम इसके ऊपर CPU कूलर लगाएंगे। तो काफ़ी अच्छा CPU कूलर है ये। इसको बहुत एहतियात से लगाएंगे हम ताकि गलत ना लग जाए। अब इसके नट को टाइट कर देते हैं। पीछे का थोड़ा पहले एक साइड का नट टाइट किया है, फिर दूसरी साइड का करेंगे ताकि प्रेशर दरमियान में पड़े। तो गाइस हमारा कूलर फिट हो गया। अभी हम CPU फ़ैन की वायर लगाएंगे। इसमें मैं वायर लगा रहा हूँ। तो CPU फ़ैन की केबल लग गई, अभी पावर केबल मैं लगाता हूँ। ये आ गई जी पावर केबल। अभी इस साइड पे आ जाते हैं, ये वाली केबल से लगाएंगे। अभी ये फ़ैन की केबल है जो फ्रंट पे लगा हुआ है। दूसरी बाकी ये केबल्स आ गई, इनको लगाते हैं। USB वाली केबल है ये, और ये चिपसेट की केबल है, ये भी लगा दी मैंने। अभी DVD-ROM की एक केबल लगा देते हैं। अभी आ जाते हैं दूसरी केबल की तरफ। तो ये केबल भी मैंने लगा दी। ये केबल भी लगा देते हैं हार्ड डिस्क की। तो हमारा PC बिल्ड डन हो गया। बहुत ही अच्छा गेमिंग PC है। तो इसकी प्राइस की बात करें तो एक कंप्लीट PC आपका बन जाएगा 12,000 के अंदर। तो उसके ऊपर आप PUBG GTA 5 वगैरह खेल सकते हैं मीडियम सेटिंग पे। FPS तो 30 आएंगे GTA 5 में, लेकिन जो PUBG है उसको आप 60 FPS पे खेल सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा कंप्यूटर है, मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप यही बाय करें अगर आपका बजट 12,000 है।